मदनी ताहिर और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज जिस गाड़ी के बारे में मैं बात करने वाला हूं वो एक प्राडो की पुराने मॉडल की लेकिन बहुत ही साफ़ सुथरी हालत की ट्रिपल डोर गाड़ी है, साफ़ सुथरी है। इस गाड़ी का जो मॉडल है वो डिटेल के मुताबिक 1991 का बताया गया है। इंजन इस गाड़ी का जो है वो 5VZ 3.4L इंजन इस गाड़ी का बताया गया है। गियर यानी कि ट्रांसमिशन के लिहाज से ये गाड़ी ऑटोमेटिक है। बात करें इस गाड़ी के सस्पेंशन के बारे में तो ओल्ड मैन सस्पेंशन इस गाड़ी में आपको इंस्टॉल मिलेगा। ये गाड़ी 4x4 है और 4x4 सिस्टम भी इस गाड़ी का वर्किंग है। हब लॉक इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा। एसी के लिहाज से अगर बात करें तो एसी इस गाड़ी का परफेक्टली वर्किंग है। इस गाड़ी की जो रजिस्ट्रेशन है वो इस्लामाबाद सिटी की बताई गई है। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की बॉडी के बारे में। तो इस गाड़ी की कंडीशन आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बिल्कुल साफ़ सुथरी हालत में ये गाड़ी मौजूद है। पेंट इस गाड़ी का साफ़ सुथरी हालत का है और बड़ी बात यह है कि ये गाड़ी बिल्कुल नॉन एक्सीडेंटल है। परफेक्ट इस गाड़ी की कंडीशन है। मैकेनिकली भी इस गाड़ी में किसी किस्म का कोई इशू नहीं बताया गया। दोस्तों मज़ीद इसकी तरफ बढ़ने से पहले आपको एक और बात भी बताता चलूँ कि मेरा कार्स के रिलेटेड एक और चैनल भी है जिस पर मैं आज इंशाल्लाह ताला अपना रोज़गार स्कीम के बारे में आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो दिखाने वाला हूं। अगर आप ऐसी वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो मेरे इस चैनल को यूट्यूब पर सर्च ज़रूर कीजिएगा। आपको स्क्रीन पर उसका स्क्रीनशॉट और वीडियो का थंबनेल नज़र आ रहा होगा, तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों वापस आते हैं अपनी गाड़ी की तरफ। इसमें पायनियर डीवीडी आपको इंस्टॉल मिलेगी। बॉस स्पीकर्स इस गाड़ी में मौजूद हैं। इस गाड़ी की लोकेशन जहां पर इस वक्त ये मौजूद है वो डिटेल के मुताबिक लाहौर सिटी की बताई गई है। कीमत के लिहाज से अगर बात करें तो ये गाड़ी आपको 25 लाख रुपए में ख़रीदने को मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आप इसके मालिक से रब्ता करना चाहते हैं तो उसका रब्ता नंबर जो है वो आपको मेरे फेसबुक पेज पर मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में अपलोड कर दिया है। तो ये थी हमारी आज की गाड़ी। अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।